जय हिंद दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है द मेडिकल वाला में। तो बात करेंगे आज कफ हो जाती है तो कौन सी सिरप दी जाती है। तो वैसे तो मार्केट में बहुत सी सिरप जो है अवेलेबल है, लेकिन इसका भी रिजल्ट सही है। तो ये आपको मार्केट में कोविड एल नाम से सिरप मिल जाएगा। ये 100 ml की होती है। और अगर इसकी बात करें हम इसमें क्या फार्मूला रहता है, तो इसकी फार्मूला की बात कर लेते हैं। तो इसमें जो है फार्मूला आपको दिख रहा होगा, लीवोसल्बुटामोल, अम्ब्रोक्सिल, हाइड्रोक्लोराइड, गुआनिसिन सिरप जो है ये आपको जो है इसमें फार्मूला है और ये आपको मार्केट में मिल जाएगी। कोविड एल सिरप नाम से अदर भी आती है, लेकिन इसका रिजल्ट कुछ जो है बढ़िया है। ये 100 ml का होता है। अब बात कर लें इसकी कंटेंट की, तो आप इसमें देख पा रहे होंगे कंटेंट अम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया 30 mg का है। और ये गुआनिसिन ये आप देख पा रहे होंगे 50 mg है। और बाकी का अदर जो है मेथड ये अलग जो है आपका जो सिरप जो है वो बेस ये है 21 में है, तो आप देख पा रहे होंगे। और कलर ये वगैरह सब इसका लिखा होता है। डोज की बात कर लेते हैं। तो डोज के लिए आपको जो है चीज़ आपको इसकी सलाह लेनी पड़ेगी। वो आपके बॉडी और मतलब एज को देख करके इसकी डोज जो है वो प्रिपरेशन करेगा, वो आपको बताएगा कितना है। और ये जो है इंडिया की ही मैन्युफैक्चरर्स की गई है। और अगर वैसे इसमें डोज दिया है 5 ml टीस्पून, मतलब आपको जो है जो चाय का चम्मच होता है उसको आपको जो है उसके उसको भर के 5 ml तो आपको लेना है। कितना लेना है? अगर ज़्यादा है, खांसी वगैरह है, कफ आ रहा है, तो आपको 3 टाइम लेना है, नहीं तो 2 टाइम लेना है। वंदे मातरम।